restriction on installation of mechanical ventilator background। आप लोग को हम एक फैन बताए थे मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर। मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर मतलब जो सरफेस पर पंखा बैठा उसको मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर बोलते हैं। यहां सिर्फ क्या वर्ड है, मैकेनिकल वेंटिलेटर। मतलब इसमें दो फैन आते हैं, एक आपका बूस्टर फैन और एक आता है ऑक्सिलरी फैन। लेकिन बूस्टर फैन का अंडरग्राउंड में इंस्टॉलेशन के लिए रिस्ट्रिक्शंस है, प्रतिबंध लगा हुआ है। तो काहे प्रतिबंध लगा है, इसके पीछे कोई कारण होगा ना। तो हम बूस्टर फैन के बारे में तो कुछ बातें बताना चाहेंगे, तब ना ये रेगुलेशन समझ आएगा। क्या बूस्टर फैन का हम इस्तेमाल क्यों करते हैं? बूस्टर फैन का हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि माइन में या एक से अधिक हाई रेजिस्टेंस वाली डिस्ट्रिक्ट में वेंटिलेशन को बूस्टअप करने के लिए हम बूस्टर फैन का यूज करते हैं विदाउट इंक्रीजिंग द प्रेशर ऑफ मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर। दूसरा बात, आपका इनटेक और रिटर्न के बीच प्रेशर एडजस्टमेंट के लिए भी करते हैं। बहुत ज्यादा प्रेशर डिफरेंस होगा तो एयर लीकेज बढ़ जाता है। इसके अलावा इसका एक एडवर्स इफेक्ट है, जो डिसएडवांटेज है उसके चलते रिस्ट्रिक्शन। सर क्या डिसएडवांटेज है? अच्छी बात तो बता दी कि अच्छी बात क्या बताएं कि ये क्वांटिटी को बूस्टअप कर देता है, ठीक है, और विदाउट इंक्रीजिंग द प्रेशर ऑफ मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर। बस इसका डिसएडवांटेज क्या है, वो क्या है कि जिस डिस्ट्रिक्ट के लिए इसको बैठाया गया है वो डिस्ट्रिक्ट की क्वांटिटी को तो बूस्टअप कर देगा, लेकिन उसके एडजेसेंट जो डिस्ट्रिक्ट होगा, आसपास के जो डिस्ट्रिक्ट होगा, उससे एयर क्वांटिटी को बहुत कम कर देता है। और ऐसा कब होगा, इसके लिए दो परिस्थितियां है। पहली बात तो कि आपने सही साइज का बूस्टर फैन इंस्टॉल नहीं किया, कैलकुलेशन के आधार पे होता है, ठीक है, तो आपने वो नहीं किया, अंदाजे में लाया फैन बैठा दिया, तब होगा। और इसको कहां बैठाते हैं? न्यूट्रल पॉइंट पे बैठाते हैं। न्यूट्रल पॉइंट क्या है? इनटेक और रिटर्न के प्रेशर का वो इनटेक और रिटर्न में के बीच में वो जगह जहां पर प्रेशर डिफरेंस जो जीरो होता है, तो कभी भी जीरो नहीं होगा, हल्का फुल्का डिफरेंस रहता ही है। तो वो जो डिफरेंस रहेगा, जहां मिनिमम डिफरेंस रहेगा, वो मिनिमम डिफरेंस के बराबर जो प्रेशर प्रोड्यूस करेगा उतना प्रेशर वाला बूस्टर फैन को हम वहां बैठा देंगे। तब क्या हो जाएगा, आपका इनटेक और रिटर्न के बीच का प्रेशर डिफरेंस जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब कि कुछ कॉम्प्लिकेशंस है, ये रिवर्स भी कर सकता है, कभी कभी दूसरे डिस्ट्रिक्ट के एयर को रिसर्कुलेट भी कर सकता है, उनके क्वांटिटी को ड्रास्टिकली माइनस भी कर सकता है। तो ये इस कहने का क्या मतलब, इसके कुछ डेंजर्स है, तो वो डेंजर्स ना करे, माइंस में ना हो, इसके लिए कोल माइंस रेगुलेशन में प्रोविजन दे दिया है कि इसका इंस्टॉलेशन अंडरग्राउंड में नहीं करना है, और यदि करना है तो उसके लिए प्रोसीजर दिया हुआ। क्या प्रोसीजर दिया है? प्रोसीजर ये है कि यदि माइन के मैनेजर को लगता है कि हमको बूस्टर फैन इंस्टॉल करना है, तो वो वेंटिलेशन सर्वे कराएंगे, और वेंटिलेशन सर्वे के बाद यदि वो सेटिस्फाई हो जाएंगे कि हाँ ऐसा बूस्टर फैन लगना चाहिए, ठीक है, तब वो बूस्टर फैन लगाने के लिए प्रपोजल करेंगे। उसके बाद फिर भी ऐसा नहीं कर देंगे, वो रीजनल इंस्पेक्टर ऑफ माइंस को 7 दिन पहले एक नोटिस देंगे कि हम बूस्टर फैन लगाने जा रहे हैं, और हम ये प्रिकॉशंस लिए सेट ऑफ कंडीशंस बना करके अप्रूवल के लिए RIM को, रीजनल इंस्पेक्टर ऑफ माइंस को भेजेंगे। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इसमें क्या बोला, जो इतना हम बताएं अभी तक, पहले बूस्टर फैन के बारे में समझाया, फिर इस रेगुलेशन को समझा दिए। क्या 2 पॉइंट है। पहला बात क्या बोलता है, नो बूस्टर फैन, क्या बोलता है, नो बूस्टर फैन इन फायरी सीम R°2 R°3 gases sim shall be installed unless
manager is satisfied that it is necessary after ventilation survey in parts of the mine likely to be affected. Number 2, 7 days prior notice to be given to RIM. इतना ही इस रेगुलेशन में है। ठीक है, हम बूस्टर प्लान का पूरा लेंगे एक बार कभी क्लास। ठीक है, थैंक यू।